कस किन्ह बरु बौरा विधि जेहि तुम्हि सुंदरता दई। जो फलो चाहिए सुर तरोहि सो बर बस बबूरहि लागई। तुम सहित गिरते गिरऊँ पावक जरऊँ जल निधि महु परऊँ। घर जाऊ अपजसु होऊ जग जीवत विबाहु नहु करऊँ। जिस विधाता ने तुम्हें सुंदरता दी उसने तुम्हारे लिए बर बावला कैसे बनाया। जो फल कल्प वृक्ष में लगना चाहिए वह जबरदस्ती बबूल में लग रहा है। मैं तुम्हें लेकर पहाड़ से कूद पड़ूंगी, याग में जल मरूंगी या समुद्र में कूद पड़ूंगी। चाहे घर उजड़ जाए और संसार भर में अपकीर्ति फैल जाए, पर जीते जी मैं इस पागल वर से तुम्हारा विवाह न करूंगी। भये बिकल अबला सकल दुखित देख गिरनारी। कर बिलाप रोदति बदति सुता स्नेहु सम्हारी। मंगल भवन अमंगल हारी द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। पार्वती जी की माँ को दुखी देखकर सारी स्त्रियां व्याकुल हो गई। मैना भी अपनी कन्या के स्नेह को याद करके विलाप करते रोती और कहती थी। नारद कर मैं काह बिगारा भवन मोर जिन्ह बसत उजारा। यश उपदेश उमहि जिन्ह दिन्हा बौरे बरहि लागी तप कीन्हा। मैंने नारद का क्या बिगाड़ा था जिन्होंने मेरा बसता हुआ घर उजाड़ दिया और जिन्होंने पार्वती को ऐसा उपदेश दिया कि जिससे उसने पगले बावले बर के लिए तप किया। साचे हो उनके मोहन माया उदासीन धनु धामु न जाया। पर घर घालक लाजन भीरा बांझ की जान प्रसव के पीरा। मैं तो यही सोच रही हूँ कि हमने उनकी बात क्यों मानी। उनको तो न किसी से मोह है न माया है। उनके पास न तो घर है न धन है और न स्त्री। वे तो उदासीन है, इसीलिए दूसरों का घर उजाड़ते रहते हैं। उन्हें तो न किसी की लाज है और न डर। भला बांझ स्त्री प्रसव की पीड़ा को क्या जाने। जननी बिकल बिलो की भवानी बोली जुत विवेक मृदुबानी। अस विचारी सोचहि मति माता सो न टरई जो रचई विधाता। माता को विकल देखकर पार्वती जी विवेक युक्त कोमल वाणी में बोली, हे माता, जो विधाता रच देते हैं वह टलता नहीं, इसलिए तुम सोच मत करो। कर्म लिखा जो बाउर ना हो तो कत दोष लगाई काहू। तुम सन मिटहि की विधि के अंका माँ तो व्यर्थ जने लेहु कलंका। जो मेरे भाग्य में बावला ही पति लिखा है तो किसी को क्यों दोष लगाया जाए। हे माता, क्या विधाता के अंक लिखे हुए को तुम मिटा सकती हो। वृथा कलंक का टीका मत लगाओ। जन ले हो मातु कलंक करुणा परिहरहु अवसर नहीं। दुख सुख जो लिखा लीलार हमरे जाब जहाँ पावब तहीं। सुनि उमा बचन विनीत कोमल सकल अबला सोचहि। बहु भांति विधि ही लगाई दूषण नयन बारी विमोचहि।
हे माता कलंक मत लो, रोना छोड़ो, यह अवसर विषाद करने का नहीं है। मेरे भाग्य में जो दुख सुख लिखा है उसे मैं जहाँ जाऊंगी वहीं पाऊंगी। पार्वती जी के ऐसे विनय भरे कोमल वचन सुनकर स्त्रियां भांति भांति से विधाता को दोष देकर आंखों से आंसू बहाने लगी। तेहि अवसर नारद सहित यरु ऋषि सप्त समेत, समाचार सुनि तोहि न गिरे, गवने तुरत निकेत। यह समाचार पाते ही हिमाचल नारद जी और सप्त ऋषियों को साथ लेकर तुरंत अपने घर गए। मंगल भवन य मंगलहारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। तब नारद सबहि समुझावा, पूर्व कथा प्रसंग सुनावा। पूर्व कथा प्रसंग सुनावा, मयना सत्य सुनहु मम बानी, जगदम्बा तव सुता भवानी। तब नारद जी ने पूर्व जन्म की कथा सुनाकर सबको समझाया और कहा कि मैना तुम मेरी बात सुनो, तुम्हारी यह पुत्री साक्षात जगत जननी है। अजा अनादि शक्ति अविनाशिनी, सदा शंभो अर्धंग निवासिनी। जग संभव पालन लयकारिणी, निज इच्छा लीला बपुधारिणी। ये अजन्मी अनादि और अविनाशिनी शक्ति है जो सदा शिव जी के अर्धांग में रहती है। ये जगत की उत्पत्ति पालन और संहार करने वाली है और अपनी इच्छा से ही लीला करती है। जन्मी प्रथम दक्ष गृह जाई, नाम सती सुंदर तनु पाई। तहाहु सती शंकर ही विवाही, कथा प्रसिद्ध सकल जग माही। पहले ये दक्ष के घर जन्मी थी, तब इनका नाम सती था। बहुत सुंदर शरीर पाया था। वहाँ भी इनका शंकर जी से ही विवाह हुआ था। यह कथा सारे जगत में प्रसिद्ध है। एक बार यावत शिव संगा, देखें रघुकुल कमल पतंगा। भयउ मोहु शिव कहा न किन्हा, भ्रम बस बेशु सिय कर लिन्हा। एक बार इन्होंने शिव जी के साथ आते हुए रघुकुल रूपी कमल के सूर्य श्री रामचंद्र जी को देखा तो इन्हें मोह हो गया और इन्होंने शिव जी का कहना ना मानकर भ्रमवश सीता जी का वेश धारण कर लिया। मंगल भवन य मंगलहारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। सिय बेसु सती जो किन्हते ही, अपराध शंकर परिहरी। हर बिरह जाई बहोरी, पितु के यज्ञ जोगा। नल जब जन्म तुम्हारे भवन, निज पति लागे दारुण तपु किया। अस जान संशय तजहु गिरजा, सर्वदा शंकर प्रिया। पार्वती जी ने सीता का वेश धारण किया था। उसी अपराध के कारण शंकर जी ने उन्हें त्याग दिया। फिर वह शिव जी के वियोग में अपने पिता के यज्ञ में जाकर जोगाग्नि से भस्म हो गई। अब इन्होंने तुम्हारे घर में जन्म लेकर अपने पति के लिए कठिन तप किया है, अतः संदेह छोड़ दो। पार्वती जी तो सदा ही शिव जी की अर्धांगिनी है। जय सिया राम, जय जय सिया राम,
जय सिया राम, जय जय सिया राम।